आज ले आई बेबे मैं नई रेसिपी एक मैगी का पैकेट ले लो और बेबे उबले हुए आलू ले लो, उसमें अच्छी तरह फोड़ के उसमें लहसुन डाल लो और बेबे प्याज डाल लो और कच्चा धनिया डाल लो, लाल मिर्च डाल लो, नमक डाल लो, गरम मसाला डाल लो और उसमें अच्छा सा घोल बनाकर बेबे उसको लड्डू सा बनाकर और मैदे का आटा लेकर घोल बनाकर उसमें डबो का अच्छी तरह और उसके अंदर थोड़ा सा पनीर डाल के और फिर उसमें जो मैगी के टुकड़े बना रखे थे उसमें अच्छी तरह लपेट के और तेल में अच्छी तरह तल लो बेबे और चटनी गलो खाइयो, सॉस गलो और वो बहुत बढ़िया लगेंगे। लाइक कर दो, तारा कुछ नहीं करता बेबे, लाइक